इक्कीस अक्टूबर को ऑल इंडिया सूफी सज्जादा नशीन काउंसिल के बानी सदर सैयद नसरुद्दीन चिश्ती ने अपने तमाम साथी और खादिमों को पापुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के खिलाफ लोगों को आगाह करने की नसीहत की और मुसलमानों से ख़ासकर नौजवानों से उन्होंने इन इस्लाम के नाम पर तसब और नफ़रत फैलाने वाले तनजीमों से दूर रहने की अपील की आज के दौर में हमें बहुत सख्त ज़रूरत है कि हमारे नौजवान भाइयों को बहनों को टीन को हम जागरूक करें कि सोशल मीडिया के माध्यम से जो उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है उससे बचें क्योंकि तो कई असामाजिक तत्व तो, कई रेडिकल ऑर्गेनाइजेशंस सोशल मीडिया के माध्यम से तरह तरह के मैसेजेस सर्कुलेट करके उनको अपने षडयंत्र में लेकर के उनका मिसयूज़ करने में लगे हुए हैं हम चाहते हैं कि हमारी नौजवान नस्लें इन चीज़ों से बचें क्योंकि कई मैसेजेस तो इस्लाम के नाम पर चलाए जाते हैं धर्म के नाम पर चलाए जाते हैं जबकि उनका इस्लाम से धर्म से कुछ लेना देना नहीं है लेकिन धर्म के नाम पे छोटी छोटी जो घटनाएं है होती हैं उनको बड़ा चढ़ा के दिखाया जाता है सोशल मीडिया पे लोगों के जज्बात भड़काए जाते हैं पी को उन्होंने गैर इस्लामी एंटी सोशल और मुल्क बताया और वाहिद पाशा को जान से मारने की धमकी की सख्त अल्फाज में मजम्मत किया पी ग्रुप करके है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया जिन्होंने हमारे जो सूबाई हेड है हैं वहाँ के जनाब असराक हुसैन रिजवी साहब और जो नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं हमारे वहीद पाशा साहब उनको जान से मारने की धमकी दी गई उसकी हम सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं उन संस्थाओं के खिलाफ वहाँ लोकल लेवल पर पुलिस में रिपोर्ट दर्ज हो चुकी है कार्रवाई चल रही है और मैं मरकजी लेवल पर इन तमाम जो हरकतें की गई हैं धमकी देने की उसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करता हूँ मेरे साथ हमारी काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी जनाब हबीबान गाजी साहब भी हैं हम तमाम लोग हमारी कौंसिल के हर नुमाइंदे के साथ खड़े हैं हम हर उस नेक मकसद में साथ में खड़े हैं जिससे मुल्क में अमनोमान की फ़िज़ा बनी रहे हारमोनी कायम रहे और इन एंटी नेशनल जो भी लोग हैं या एंटी सोशल जो भी लोग हैं उनके खिलाफ हम सब मिलकर के आवाज़ बुलंद करेंगे उन्होंने आगे कहा कि हमें अपने नौजवानों को बेहतर मुस्तबिल के लिए तालीम याफ़्ता करने के साथ साथ इन जैसी गैर जिम्मेदार तंजीमों से बचने की भी तालीम देनी होगी नौजवान नसले या बच्चे जो भी सोशल मीडिया पे काम कर रहे हैं या सोशल मीडिया पे बिज़ी रहते हैं उन पे उनके पेरेंट्स उनके घर के बड़े नजरें रखें कि वो क्या काम कर रहे हैं किन ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ रहे हैं क्योंकि आजकल रेडिकल ऑर्गेनाइजेशन जितनी भी हैं जो एंटी सोशल ऑर्गेनाइजेशन है एंटी नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो सोशल मीडिया को अपना हथियार बना करके इन नौजवान बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ करने में लगे हुए हैं हम चाहते हैं कि जितने भी लोग हैं संस्थाएं हैं जिम्मेदार संस्थाएं वो आगे आएं और अब इस सोशल मीडिया की जो जंग के अंदर हम लोगों को एक सकारात्मक भूमिका निभाने की ज़रूरत है ख़ास तौर से कि इसको लोग एंटी नेशनल या एंटी सोशल लेवल पे इस्तेमाल ना करें ये बयान थोड़े दिन पहले ऑल इंडिया सूफी सज्जद काउंसिल की तरफ से हैदराबाद में दिया गया था हमारे तेलंगाना का जो हेड ऑफ़िस है वहाँ से बयान जारी किया गया था गुजशत कुछ वक्त पहले सैयद सरवर चिश्ती की जानब से पी एफ आई की हमायत में दिए गए बयान की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि इन जनाब की बीवी एक फ़ौतशुदा पाकिस्तानी फौजी की बेवा हैं जिसके जरिए इनका ताल्लुक आई एस आई से भी है बहुत इम्कान है कि उनका बयान गैर मुल्की ताकतों के इशारों पर दिया गया हो हमारी कौंसिल तमाम सूफियों को रिप्रेजेंट करती है दरगाहों को रिप्रेजेंट करती है हमारा मकसद है मुल्क में अमनोमान बना रहे मुल्क की गंगो जमनी तहजीब कायम रहे कम्यून हारमोनी कायम रहे अगर इसको कोई तोड़ने का काम करता है तो हमें चाहे कितनी धमकी दी जाए हम हमारी आवाज़ को बुलंद करते हैं